तो हेलो गाइस, आज हमारे पास है ये बोगी जिसके करने हमें 5 शोल्डर चेंज। 3 एक साइड से काट चुका हूँ मैं, 2 अभी बाकी है। प्लाज्मा से कटिंग की, वो साइड से फटा हुआ है, ये पूरी प्लेट चेंज करनी थी। दिखाऊंगा आपको चेंज करने के बाद कैसा है। पीछे से ये साइड से घिस चुका पूरा, उधर से छेद दिख रहा होगा आपको। ये सारा सिस्टम चेंज होगा इसका। उधर उस्ताद जी आउटर चेंज करने लगे हुए गुस्से में। तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।